1400 साल पहले तुम्हारे रसूल ने तुम्हारी जानिब से कुर्बानी की। मैं ये चाहता हूं कि तुम्हारे ऊपर जो कुर्बानी वाजिब है, अपनी कुर्बानी करो, साथ में एक और कुर्बानी मेरे मुस्तफा की तरफ से करो, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। जबकि उनके एहसान का बदला पूरी उम्मत नहीं अदा कर सकती, लेकिन हम हदिये तशक्कुर के तौर पर अपनी तरफ से पेश कर सकते हैं। और अल्लाह ने जिसको इस्तिताअत दी, जिसको ताकत दी, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 2 चित कबरे बकरे ज़बा किए थे। चित कबरे किसको कहते हैं? 2 कलर वाले, ब्लैक एंड व्हाइट जो होते हैं, अबलख उनको कहते हैं अरबी में।